अस्सलाम वालेकुम न्यूज़। आज मंडी दिखाते हैं आपको। फिर आज बड़ी मछली है। क्या ले चाह चाह घणे जो आहे ॿुधायो तव्हां पैसा 9,000 से इसके बोल रहा है क्लियर नर। घणे जो आवा खबाइणो ना है, सेल नहीं करना। अच्छा है बच्चों वाली मादी देखें, इसके बच्चे निकले हुए हैं। बहुत बड़ी मादी है। कितने की है सही? ये 3,000 की। 3,000 माशाल्लाह।